ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜੀਸਸ ਦੀ ਕ੍ਰੂਸੀਫਿਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਿਰੋਧ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਕਲਰਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਰਿਬਾਈ ਸੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬਲੇਸਫੈਮੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਨ ਆਫ ਗੋਡ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਰੋਮਨ ਐਮਪਾਇਰ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦਾ ਵਰਤਾਰਾ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਕਾਲੀ ਐਜ਼ ਏ ਪਾਰਟੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਟਰਗਲ ਦੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਘੱਟਾ ਪਾਉਣ ਲਈ ਕੁਛ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਗੇ ਪਰ ਇਨ ਦਾ ਐਂਡ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਭੁਗਤੇ ਨੇ 40 ਤੋਂ 45 ਲੱਖ ਲੋਕ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰੀ ਲਹਿਰ 'ਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ 'ਚ ਵੀ ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰੀ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਝੂਠ ਦੀ ਦੇਵੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮਾਤ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੋਦੀ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਵਜ਼ੀਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਸਪੋਕਸਪਰਸਨ ਸੰਬਿਤ ਪਾਤਰਾ ਵਰਗੇ ਡੰਕੇ ਦੀ ਚੋਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਪ੍ਰਵੀਨ ਪਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਡੈਥਸ ਡਿਊ ਟੂ ਆਕਸੀਜਨ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਇਨ ਡੈਲੀ ਐਂਡ ਮੈਨੀ ਅਦਰ ਪਲੇਸਿਸ ਅਕਰੋਸ ਦਾ ਕੰਟਰੀ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ 1 ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਡੈਥ ਹੈ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਟੇਟਾਂ ਦਾ ਯੂਨੀਅਨ ਟੈਰੀਟਰੀਜ਼ ਦਾ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਹੈਗਾ 1 ਵੀ ਮੌਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਡੈਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਔਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਜਿਹੜੀ BJP ਦੇ ਅਲਾਇੰਸ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਜੇ ਰਾਉਤ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੀ ਪੀਪਲ ਹੈਵ ਡਾਈਡ ਡਿਊ ਟੂ ਆਕਸੀਜਨ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਇਨ ਸੈਵਰਲ ਸਟੇਟਸ ਦੋਜ਼ ਹੂਜ਼ ਰਿਲੇਟਿਵਸ ਡਾਈਡ ਡਿਊ ਟੂ ਆਕਸੀਜਨ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਸ਼ੁੱਡ ਟੇਕ ਦਾ ਯੂਨੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਟੂ ਕੋਰਟ ਵੈਲਕਮ ਅਦਾਬਰਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਨੀਦਮ ਕੌਰ ਤੇ ਮੈਂ TVG4 ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਅਫੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਸੰਚਾਲਕ ਡਾਕਟਰ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਦੇ ਅਹਿਮ ਇਸ਼ੂ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ੀਆ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਹਾਂਜੀ ਨੀਲਮ ਕੌਰ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸਿਆਣੇ TV 84 ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ 21 ਜੁਲਾਈ 2021 6 ਸਾਵਨ ਨਾਨਕ ਸ਼ਹੀਦ ਸੰਬੰਧ 553 ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਓ ਵਿਊਅਰਸ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੱਕ ਸੱਚ ਇਨਸਾਫ ਤੇ ਪੈਰਾ ਦੇਣ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਚੈਨਲ TV 84 ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਪੈਕਟਰਮ ਕੇਬਲ ਆਰਚਿਨ ਕੇਬਲ ਬੈਲਫੈਲ ਕੇਬਲ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਰੋਕੂ ਜਾਦੂ ਬਾਕਸ ਅਸ਼ਾਵਾ ਫੇਸਬੁੱਕ TV 84 ਦੀ ਐਪ ਰਾਹੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਸਟ੍ਰੀਮਿੰਗ ਐਂਡ IP ਬਾਕਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ TV 84 ਨੂੰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਿਊਅਰਸ ਜੇ ਤੁਸੀਂ TV 84 ਨਾਲ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨਾਲ ਫੇਸਬੁੱਕ ਰਾਹੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰੋ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ TV 84 ਦੀ ਐਪ ਨੂੰ ਐਂਡਰੋਇਡ ਐਂਡ ਐਪ ਸਟੋਰ ਤੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਜੋ TV 84 ਦੀ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 24 ਆਵਰਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਿਊਅਰਸ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਪੌਂਸਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹ ਗੁਪਤ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੈ TV 84 ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਲਈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣਾਉਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜੋ ਮਸਲੇ ਦਰਪੇਸ਼ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦਰਿਆਈ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਖੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੀ ਕਾਣੀ ਵੰਡ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਦਰਕਿਨਾਰ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪਿਛਲੇ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੋਵੇ ਭਾਰਤੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਰਤਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੋ ਨਾਲ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹੈ ਸੋ ਆਜ਼ਾਦ ਪੰਜਾਬ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲਿਆਂ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਸਪੌਂਸਰਸ਼ਿਪ ਲਈ ਅਸੀਂ ਵੀਜ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਅਪੀਲ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਪੌਂਸਰ ਕਰੋ ਸਪੌਂਸਰਸ਼ਿਪ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 516-619-1984 ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵਟਸਐਪ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ info@tv84.tv ਤੇ ਸੋ ਵੀਅਰਸ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਹਿਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਦੂਸਰੀ ਲਹਿਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ
कोई भी इंसान ऑक्सीजन की कमी करके नहीं मरिया। सो सरकार के इस बयान तो झूठ की जड़ी देवी भी शर्मशार हुई होगी। हकीकत यह है कि लखां लोग ऑक्सीजन की कमी करके तड़ तड़ के जड़े ने वह मरे सन। इस हालत में ही सिख कौम ने अगे आके गुरुद्वार में ऑक्सीजन का जोड़ा लंगर है वह लगया से। सो इस बारे आप गलबात कर जा रहे हैं। सो असं चाहोंगे कि तुम इस तरह बने रहना, देख सुन थोड़ा सब का बहुत बहुत शुक्रिया जी। राज साहब की विचार ने? देखो सब तो पहला तो असी भाई साहब का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। ये बहुत मेहरबान ने, टीवी 84 नू प्यार करते हैं, पंथक सोच रखते हैं। तो जिस भी वीर भैन की सोच पंथ की चढ़ती कला है वो कदे जथेबंदियां दे दायरे च नहीं सोचता। वो ये देखता है कि केड़ा कदम जां केड़ा काम पंथ दे हित विच जांदा है। इस कोई शक नहीं है कि जिवें तुसी सारे ही नुक्ते गिणाए कि जे असी 74-75 साल दे विच देखिए भारत दे नक्शे विच कैद सिख कौम, ते फिर वो साड़ी इकोनॉमिकल हालत होए, जिवें पानियां दा मुद्दा जिहड़ा धर्म युद्ध मोर्चे दा भी करक सी, और अज जदों असी पिछले लगभग एक साल तो ज़्यादा वक्त तो तीन किसानां दे बिल्कुल आलमोस्ट उन्हां दा इकोनॉमिकल जेनोसाइड करन वाले कानून उन्होंने खिलाफ किसानी मोर्चे की गल करिए कि किवें दिल्ली दियां बरूहां ते बैठे ने हुण मानसून दे जदों मीह शुरू होए, किस बदतर हालत च जदों तुसीं उन्हां दियां पिक्चर्स देखते हो तो अपना आप झंझोड़िया जांदा कि किस हालत दे विच वो स्ट्रगल कर रहे ने, लेकिन सरकार दे कन्नां ते जूं नहीं रेंग रही। गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी दियां घटनावां 2015 तो हुण तक लगातारता नाल इक योजनाबद्ध तरीके दे नाल सिखां दे मजहबी मामलों के किस हद तक दखल अंदाजी के करतारपुर साहब कोरीडोर का ना खोलना, साडे इतिहासक गुरद्वरे वो हरिद्वार के होए, गुरद्वारा डोंगमौर सिक्किम च होए, जां मंगू मठ जिहड़ा उड़ीसा च होए जगन्नाथपुरी, किवें उन्हां दा नामो निशान मिटा दिता गया और किवें पंजाब नूं हर पास्यों महरूम करके अज इन्हां मस्खरियां दे हवाले कर दिता गया है। वो भावें नवजोत सिद्धू होए जां ये आले दी औलाद विकिया होया अमरिंदर, जां कल नू कोई होर तेर बादलां ने पहले ही दो हथीं लुट्टिया। सो कुल मिला के हालां अजे भी एक तबका शायद उन्हां नू लगदा है भी वो कोई इंसाफ लै सकणगे जां उन्हां नू इंसाफ मिलेगा, लेकिन जून 84 का पहला हफ्ता फाइनल वाटरशेड सी भारतीय स्टेट और सिख कौम की रिलेशनशिप। धर्म युद्ध मोर्चा जिहड़ा आनंदपुर साहब के मते की प्राप्ति लई जिसकी अरदास की हुई सी, वो एक लास्ट जिहड़ा यतन सी कि विद इन कंट्री 3-4 महकमे सेंटर अपने कोल रख के ऑटोनमस बना दे स्टेट नूं, साडे पाणियां ते हक साडे होर खेतरी जिहड़े इलाके हरियाणा हिमाचल नूं दित्ते हुए ने, पर जाहिर है उसका जवाब टैंकां तोपां दे हमले नाल दिता गया। और इस तो ही साड़ी फाइनल जिवें संत पिंडां वालियां दे लफ़ज़ असी भी और बाकी भी सारे कोट करते हैं कि भाई जिदन फौज का हमला होया दरबार साहब ते खालिस्तान की नहीं रखी जाएगी। सो खालिस्तान की स्ट्रगल हथियारबंद तरीके दे नाल इकदम बाद शुरू हुंदी है, बेशक हथियारबंद तरीके नाल दुष्ट नूं सज़ा देण दा अमल तो 78 तो बाद शुरू हो गया जदों के नरकधारी केस के मामले सारे बरी कर दिते गए, लेकिन वो विद इन सिस्टम ही इंसाफ देण दी गल सी। जून 84 तो बाद जिहड़ा लगभग अगले 10-11 साल 1995 तक जोरदार तरीके दे नाल संघर्ष चलिया वो खालिस्तान की प्राप्ति लई सी। और कोई शक नहीं है कि जदों तुसीं संघर्ष कोई भी जदों चलदा है उस दे विच अप्स एंड डाउनस भी हुंदे ने, और एक पूरी दी पूरी जनरेशन उस पीरियड दे विच हकूमत ने मुका दित्ती, मार दित्ती फेक स्टेज्ड एनकाउंटर्स करके, कुछ देर दा लल जां उस दी खामोशी तो बाद डायस्पोरा सिख तां लगातारता दे नाल इस यतन दे विच रहा कि असीं अल्टीमेटली अपने गोल नूं किवें हासिल करना, उस दे लई बहुत सारिआं दी कंट्रीब्यूशन है। पर मैं समझदा हाँ भी सिक्स फॉर जस्टिस जिन्हां ने एक पहला शुरुआत जिहड़ी है वो 1984 नस्लकुशी रैकगनाइज करवाना, उन्हां दे दोषियां लई जिहड़ा उन्हां नूं सज़ा देण दी गल
भारतीय अदालतों के भी ये सारे पार्ट नूं लड़िया और मेरा ख्याल है भी ये सारे मूव भी उन्हां लोकां नूं जिहड़े समझदे सी भी शायद जे हथियारबंद संघर्ष ना हुंदा तो सानू पता नहीं की मिल जाना सी उन्हां दे सारे भरम भुलेखे जिहड़े ने उस सारे पीरियड दे विच निकले और इवेंचुअली जिहड़ी बड़ी क्लीयर कॉल रेफरेंडम 2020 दी और उसका ही जिहड़ा जदों असीं यूएन चार्टर देखते हैं इंटरनेशनल लॉज देखते हैं किसी भी एंगल तो रेफरेंडम 2020 जिहड़ा पीसफुल तरीके दे नाल जिहदी कॉल दित्ती गई वो कोई जिहड़ा वो कलैश नहीं करता है किसी नाल भी ईवन जे भारत के अपने कॉन्स्टिट्यूशन की भी गल करिए जिवें दो तीन केसों के कर्नल प्रताप सिंह और दूसरे केसों च फैसले आया कि पीसफुली उत्थे भी खालिस्तान कहना जिहड़ा वह अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है पर किवें भारतीय सिस्टम ने सिख फॉर जस्टिस नूं दहशतगर्द जमात लाने हैं उन्होंने एक्टिविस्ट जिहड़े ने प्रोमीनेंट उन्हां दीआं जमीनां कुरक कीतीआं किवें पूरा नैगेटिव कैंपेन इस दे उत्ते कीता लेकिन इहदे बावजूद मैं हमेशा जदों इन्हां दे एक्टिविस्ट मिलदे ने गुरद्वारा रिचमंड हिल जां जदों भी कोई प्रोग्राम फंक्शन हुंदा मैनूं जिहड़ा मैं मेरे लिए एक अपनी गल कहण दा कौमी आज़ादी दी प्लेटफॉर्म भी हुंदा और मैं हमेशा कहा भी जिस जील नाल नौजवान तुसीं लगे हो ये जील पिछले सारे पीरियड च किसी भी लैवल दे उत्ते देखण च नहीं सी आई और इस सारे चों देखो ये हर एक दे यतन ने एफर्ट ने जिहड़ा भी जिस प्रोग्राम नूं दिंदा है उन्हां दे कोल फिर उस सारे दा मोडस ऑपरेंडी हुंदा इसलिए जदों सानूं कोई सवाल पुछे जांदे ने इस मुहिम बारे जां सिख्स फॉर जस्टिस नाल संबंधित तो मेरा हमेशा ये हुंदा है कि जी असीं इस मुहिम की मुकम्मल हमायत करदे हैं पर वो ही बेस्ट जिहड़े ने इस नूं आंसर कर सकदे ने कि उन्हां दा मूड की है उन्होंने अगे किवें तुरना है जां उन्हां दा मैकेनिज़म क्योंकि जाहिर है COVID-19 दे चलदे हैं इस नूं जिहड़ा अगे पाया गया हुण 15 अगस्त की डेट है और उस सारे पीरियड के लिए अगों की प्रोग्राम होंगे सो असी मुकम्मल हमायत करते हैं क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है और मैं समझते हैं भी कोई भी दुनिया का असी तो सिख होने के नाते समझते हैं कि खालिस्तान की लड़ाई का एक प्लेटफॉर्म नहीं है असी अपने TV-84 के दायराकार च रहिंदे हैं असी जिहड़ियां रीजनल उत्थों दियां तब्दीलियां ने उन्हां दे उत्ते भी साडा फोकस हुंदा है कौमी तौर दे उत्ते जिहड़े साडे मामले ने उन्हां दी भी असी गल करदे हैं और इस सब दे चलदे हैं असी जिहड़ियां धिरां पंजाब च काम कर रहियां ने श्रोमणी अकाली दल अमृतसर होए दल खालसा होए जां इंडिविजुअल्स होण जां हिस्टरी रिलेटिड होण साडी उन्हां नूं भी अनकंडीशनल सपोर्ट हुंदी है इस तरह बाहर रहिंदे हैं भी हालांकि नहीं है कि भी बाकियां दी पहुंच साडे प्रति ये रही है पिछले 30 सालों च ऐसा नहीं रहा असी बहुत सारी स्टिफ और घटिया किस्म की ऑपोजिशन फेस की थी। लेकिन ये बावजूद जिहड़ा साडा मौकफ है फैलो ऑर्गेनाइजेशंस प्रति क्योंकि असी ये समझते हैं कि एक कल्ले कारे दा काम नहीं है एक कलैक्टिव कौम दा एफर्ट है और जिहड़ा भी जिस तरीके दे नाल भी इस गल नूं अगे तोरदा है साडी अखां बंद करके जिहड़ी अनकंडीशनल हमायत होनी चाहिए है सो असी पंजाब इंडिपेंडेंस रेफरेंडम 2020 की मुकम्मल हमायत करते हैं और भाई साहब जिन्होंने ये प्रोग्राम अज का स्पोंसर किया है उन्होंने बड़े जोरदार तरीके गल कही है और असी इस दी जिहड़ी है जोरदार एंडोर्समेंट करते हैं गल झूठ दी देवी दा शर्मिंदा होना बिल्कुल वैसे असी जदों कल ईद दे हवाले नाल गल कीती ते कंक्लूजन च ये सी मैसेज कि भाई जदों कोई भी मज़हब जां उन्हां दे पैगंबर जां उन्हां दे अवतार जां गुरु जां रीइनकारनेशन जो भी हिंदू भी बिलीव करते हैं उहदे च बिलीव ही उह करते हैं बुद्धिस्ट एक डिफरेंट ढंग नाल करते हैं उन्हां दा जिहड़ा लबे लबाब यही है कि इंसान जिंदगी दे विच सच दे रस्ते ते तुरे और इस रस्ते ते तुरदिआं हर किस्म दी कुरबानी हर किस्म दा त्याग किसी भी कॉन्सीक्वेंसिस लई तैयार रहना उस दे लई ए सच दे राही दा जिहड़ा वो पैमाना हुंदा है देखण लई कि भाई कोई भी मुश्किल जिहड़ी है वह मैनूं किते डुला तां नहीं दिंदी अपने रस्ते तो जी हुण इही एक पासे सच हक इंसाफ दे पांधी हुंदे ने
दूसरे पासे जिन्हां दे नाल उन्हां दी टक्कर हुंदी है भावें वह मजहबी ताकतां ही होण, मजहबी भी हो, जे असी देखिए कि भी वेड़े दे जिन्हां नूं रिफॉर्मर कहा जांदा है जदों उन्होंने मैसेज दिता है तो सब तो पहला तो जिहड़ी उन्हां ही मजहबां दी करप्ट प्रीस्टली क्लास सी, जे असी जीसस क्राइस्ट दे हवाले नाल गल करिए तो जिहड़ा जीसस दी क्रूसीफिक्शन हुंदी है विरोध तो उन्हां दी अपनी कलर्जी जिहड़े उन्हां दे अपने रिबाई सी जिन्होंने ये कहा कि जी ये तो ब्लैसफेमी कर रहा है, ये अपने आप नूं सन ऑफ गॉड कह रहे हैं, उन्होंने ही शिकायत की रोमन एम्पायर को। और ये हमेशा ही होंदा है कि भी जिहड़ी और अज जदों असी अकालियां दा वर्तारा देखते हैं अकाली एज ए पार्टी वो किवें उन्होंने साडी खालिस्तान की स्ट्रगल की ओपोजिशन की, किवें उन्होंने वो एक हथ ठोके भी बने सरकार दे, और अज भी जदों तुसी कोई भी गल कहण की कोशिश करते हो वो खब्बे सज्जे अखां च घट्टा पाण लई कुछ जरूर करनगे पर इन द एंड वो जाके सरकार दे खाते च भुगते ने, क्योंकि यही गुलामी की निशानी होंगी और हथ ठोका कहिंदे ही इन्होंने। हुण दूसरे पास जिहड़ा सिस्टम जिस नाल भारत दे 1.5 बिलियन 350 मिलियन लोगों का वाह है और असी पिछले सारे पीरियड च देखिया फरवरी 2020 तो जदों के पहले केस डिटेक्ट होने शुरू हुए ने कोविड-19 दे पहली वेव और दूसरी वेव जिदे च हुण जिहड़े ईवन क्रेडिबल अनुमान लाए जा रहे हैं असी तो 10 से 15 लाख की फिगर कोट करते हैं 40 से 45 लाख लोग भारत दे विच दूसरी लहर च खास तौर पर पहली च भी लेकिन दूसरी च ज़्यादा कोविड-19 दे नाल मौतां हुई हैं। पूरे दे पूरे जिहड़ा इलाकियां दे विच ये लोगों को पता है एक एक पिंड दे विच ही कई थावां दे उत्ते सैकड़ों की गिणती दे विच कैजुअलिटीज़ ने जिहड़ी हकूमत झूठ ते मबनी और वाकई झूठ की देवी शर्मिंदा होएगी कि भाई ये तो मैनू भी मात पा दिता है। मोदी ने उदे सारे ही वजीरां ने उन्हां दे अगों स्पोक्सपर्सन संबित पात्रा वर्गे डंके की चोट दे उत्ते झूठ बोलते हैं, उन्हां दा हर पक्ष वो उन्हां दे वादे होण जिहड़े उन्होंने अपने इलैक्शन मैनीफेस्टो च कीते, पर जे कोविड-19 ते इस गल नूं फोकस रखिए तो फिर सब तो वड्डा झूठ जिन्हें अज सारे पासे जिहदी चर्चा है अपर हाउस विच जिहनूं राजसभा कहा जांदा है उस दे विच एक MP ने सवाल पुछया कि ये दस्या जाए कि कोविड-19 दे चलदे आ ऑक्सीजन की कमी के नाल कितनियां मौतां हुई हैं, और उन्हां दी जिहड़ी मिनिस्टर ऑफ स्टेट है हेल्थ दी जिहड़ा भारती प्रवीण पवार उहदा नां है और उन्हें रिटन रिप्लाई कीता लिखती जवाब दिता है और उहदा जवाब जिहड़ा वो ये कहिंदा है कि कोई भी मौत उन्हें कहा कि भी जिहड़ी है उन्हों पूछा गया कि हाउ मैनी डैथ्स ड्यू टू ऑक्सीजन शॉर्टेज इन दिल्ली एंड मैनी अदर प्लेसिस अक्रॉस द कंट्री, और उदे च वो ये कह रही है कि भी एक भी जिहड़ी डैथ है भारत दे विच उन्हें कहा जी जिहड़ा डाटा साडे कोल स्टेटां दा यूनियन टेरिटरीज़ दा दूजियां दा हैगा एक भी मौत जिहड़ी है वो ऑक्सीजन की डैफिशेंसी नाल नहीं हुई। इहदा मतलब है कि सब जिहड़े लखां लोग चीकां दिल्ली तो लैके लखनऊ कानपुर गुरुद्वारियां दे विच ऑक्सीजन लंगर दा लगना और किवें जिहड़ा तरले कर करके जिहड़ा इन्होंने फिर गुआंढी मुल्कां तो मंगिया, पाकिस्तान ने भी उन्हां दी ईदी फाउंडेशन ने भेजिया और बाकियां तो भी इंग्लैंड और जहाज़ां दे जहाज, लेकिन इस किस्म दा सफेद झूठ जिहदे च कि कोई मौत नहीं हुई, और इस दा इज़हार है ओपोजिशन ने पूरी तरह इहदे ते रिएक्ट भी कीता है और इस गल दे उत्ते जिहड़ा खास तौर पर शिवसेना जिहड़ी BJP दे अलायंस सी उन्हां दे संजय राउत ने कहा कि मैनी पीपल हैव डाइड ड्यू टू ऑक्सीजन शॉर्टेज इन सैवरल स्टेट्स, दोज हूज रैलेटिवस डाइड ड्यू टू ऑक्सीजन शॉर्टेज शुड टेक द यूनियन गवर्नमेंट टू कोर्ट, इन्हां नूं अदालत च लैके जाओ। और देखो बेईमानी और ईमानदारी च की फर्क हुंदा, ये ठीक है अमरीका च भी पहली स्टेज ते ट्रंप दी क्योंकि कन्फ्यूजन वाली नीति सी इस मुद्दे ते ठीक हैंडलिंग नहीं हुई, लेकिन फैक्ट की है अज ही जिहड़ा डेटा अमेरिकन जिहड़ा रेलेवेंट अथॉरिटीज़ वालों आया
इत्थे हर साल बाद ये कढ़िया जांदा है जिन्हों लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहंदे ने कि हम एक एवरेज अमरीकन की उम्र किन्नी है, क्योंकि चंगीयां दवाइयां चंगी खुराक और अवेयरनैस की बदौलत लाइफ एक्सपेक्टेंसी वध रही है। और अज की फिगर के मुताबिक कि 2019 च अमरीका दे एक एवरेज सिटीजन की जिहड़ी लाइफ एक्सपेक्टेंसी सी 78.8 ईयर सी, लगभग 79 साल वो जिंदा है। लेकिन हुण अज जदों उन्होंने 2020 का सारा मुआयना करके कहा है कि भी 2020 च लाइफ एक्सपेक्टेंसी की रही तो वह है 77.3 ईयरस। इन्होंने एडमिट किया कि 1.5 साल उम्र एवरेज सिटीजन की घटी, क्योंकि ये घटने का इवें होंगे कि ये कैलकुलेट करते हैं कि बर्थ रेट की है तो डैथ रेट की है। सो जाहिर है अमरीका च भी लखां मौतां कोविड 19 नाल हुई हैं और उ कैलकुलेशन का बेस होंगे। सो एवरेज अमेरिकन की लाइफ एक्सपेक्टेंसी 2020 के 1.5 साल पिछे चली गई। हुण इहदे नाल कोई फर्क तो नहीं पिया, इहदा ये होएगा कि जदों तुसीं फरदर डेटा माइनिंग करनी है तुसीं होर रीज़न भी देखने ने, क्योंकि कोविड 19 तो एक अपनी थान पर है कि वायरस के की इफेक्ट से, पर उन्हें किस एज ग्रुप को प्रभावित किया, रेस वाइज की प्रभावित हुए, क्योंकि पुअर नेबरहुड जड़े से क्यों उत्थे लोग कट्ठे कट्ठे से। सो जाहिर है कि जदों इहदी फरदर डेटा माइनिंग होएगी ये भी सामने आएगा कि गरीब और रेस वाइज जड़े लोग ने वो किवें प्रभावित होए। हुण जे तां एक इमानदारी नाल भारत की हकूमत ये एडमिट करे कि जी इन्ने लख लोग मरे, उहदे च हुण जिवें डेटा आ रहा कि जी वैक्सीनेशन इन्ने परसेंट नूं एक डोज लग गया उन्हां नूं हो गया, अज ही उन्हां दी जिहड़ी क्रेडिबल इंस्टीट्यूट है उन्हें कहा जी 2/3 जिहड़े इंडियन ने उन्हां दे अंदर एंटीबॉडीज़ हैगीआं, वो ड्यू टू वैक्सीनेशन भी है और जिन्हां नूं कोविड होके हटिया उन्हां नूं भी है। लेकिन इहदे बावजूद उन्होंने कहा कि जिहड़ा 1/3 है इहदा मतलब है 300-400 मिलियन लोग प्लस जिहड़े ने उन्हां च एंटीबॉडीज़ नहीं ने, इहदा मतलब है भी तुसीं खतरे तो बाहर नहीं हो। जदों ये कहा जा रहा है कि एक होर वेव आ सकती है कि 2/3 दी हर्ड इम्यूनिटी डिवेलप होने के बावजूद 1/3 जड़ा उहदे च एंटीबॉडीज़ ना होने का मतलब है कि सो ये हुण डेटे दे नाल ये है कि उन्होंने इस गल की जरूर समझ है कि भाई जी बाकी 1/3 ने उन्होंने कोविड हुण ये भी जदों तो असी अमरीका ज कैनेडा ज यूके दे हवाले नाल देखते हैं कि जिन्होंने वैक्सीनेशन जिन्हों की हुई हुई है ईवन उन्होंने भी दोबारा कोविड 19 होया, पर उन्होंने अगों फिगर्स ये दिती हैं कि उन्होंने डैथ रेट आलमोस्ट जीरो सी। हो सकता है लेकिन तुहाडे क्योंकि ऑलरेडी एंटीबॉडीज़ ने और उहदी बदौलत जिहड़ा है तुसीं सरवाइव कर जांदे हो जिहड़ा कि पहले केसिज नहीं सी। सो जदों तुसीं सच बोलते हो तुहाडियां फेलियोरस चों तुसीं सिखदे हो, जदों ये कहा जाता है फेलियोरस आर द पिलरस ऑफ सक्सैस, कर लिए इंडिविजुअल दी जिहड़ा फेल होकर कामयाब होने की गल नहीं होंदी, जिहड़ियां हकूमतां जिहड़े सिस्टम जिथे फेल हुंदे ने वो उन्हूं फरदर इंप्रूव करदे ने। पर जदों तुसीं टोटल डिनायल च ही हो और इहदे ते मैं अड अड देख रहा सी कि भई ये कहण तां इन्हां ने हौसला ही किवें कीता इन्ना प्लेन झूठ। और इस दे विच ईवन राहुल गांधी प्रियंका गांधी उन्होंने कहा कि भी होया ये है कि भी ऑक्सीजन दे नाल ही जिहड़ी है डेफिशिए और उहदियां तां किन्नियां वीडियो अज NDTV दूसरियां ने किन्नियां वीडियो चलाइया पुरानियां जिस लोग चीकां मार रहे ने दौड़ रहे ने सिलेंडर कोलों खरीद के जा रहे ने जब तक पहुँचते ने मरीज मरिया हुंदा है। हुण उन्होंने कहा भी ऐसा की है जदों ये कहंदे ने कि भी जिहड़ा उह तां कोई होया ही नहीं जी, ऑक्सीजन कमी का कारण ही कोई नहीं सी। रीज़न ये है कि जिहड़ा ऑक्सीजन डेफिशेंसी दे नाल भी पेशेंट मरिया है जदों तुसीं रिकॉर्ड च लिखोगे ये तो नहीं लिखोगे कि ही डाई ड्यू टू लैक ऑफ ऑक्सीजन, उहदे च ही होएगा कि ही डाई ड्यू टू कोविड 19। सो डैथ रीज़न ऑफ डैथ तो कोविड 19 ही है, क्योंकि उहदे च लंग्स का जिहड़ा फंक्शन घट जांदा है उहनूं जे ऑक्सीजन मिले तो वह सरवाइव करन दे चांसिस हुंदे ने। सो इस टैक्नीकैलिटी के पिछे कि जी किसी ने स्टेटा ने जां दूसरिआं ने कोई डेटा नहीं दिता कि जी ऑक्सीजन की कमी नाल मरे, हालां फैक्ट यह है कि उन्होंने जिहड़ी ऑक्सीजन इंडिया च बनती है उन्हां दी कमर्शियल भी और मैडिकल भी बिना इस गल नूं कैलकुलेट कीते जिहड़ा मिसमैनेजमेंट सी कि भाई साढ़े जदों ये वेव आई असी की करांगे,
इन्होंने 700% जी एक्सपोर्ट सी मेडिकल ऑक्सीजन की वह वधा दी जो अपनी लोड़ पई अपने को है नहीं सी। फिर सैकंड पार्ट ये कि जिथे इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन भी मेडिकल दे लई कन्वर्ट करन वाल लाइन आई कोई टैंकर नहीं सके हफ्ता हफ्ता डीकते रहे स्ट और जे ऑक्सीजन की कमी नहीं सी तुसी सुप्रीम कोर्ट दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले कढ़ लो जो दिल्ली के हस्पताल लोग मर रहे सी सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी इन्ना जिहड़ा कोटा है दिल्ली नूं दिओ जे कमी नहीं सी ते सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट टिप्पणियां क्यों कर रहे सी वो ऑर्डर क्यों कर रहे सी। फिर इस सारे दे चलदे आ असी ये भी देखते हैं कि दूसरे पास ऑक्सीजन लंगर हुण उहदे ते जदों ये इन्हां दा कमेंट आया अते इहदे ते दिल्ली NGO प्रेजिडेंट रीकॉल्स द डेज ऑफ ऑक्सीजन लंगर उन्होंने जिहड़ा गाजियाबाद क्योंकि गुरुद्वारे च पहला लाया सी गुरप्रीत सिंह रूमी वो कह रहा कि भी इस गल ने सानू बहुत दुख पहुँचाया और उन्होंने खुद कहा है कि भी असी यह देखिया कि लोग किवें मेकशिफ्ट ऑक्सीजन पाइपलाइन नाल असी शुरू किया और किवें लोग तड़फ तड़फ के मर रहे सी चोक्ड विद पेशेंट्स और किवें साढ़े 100 ऑड वॉलंटियर साड़ी NGO दे वो दिन रात ऑक्सीजन जिहड़ा पहुँचाने का काम कर रहे सी। इफ द गवर्नमेंट सेज नोबडी डाइड बिकॉज ऑफ ऑक्सीजन शॉर्टेज इट शुड एक्सप्लेन वाई सो मैनी पीपल वर नॉकिंग एट द डोरस ऑफ द गुरुद्वारा इट्स ओनली आफ्टर दे वर डिनाइड ऑक्सीजन बैड्स दैट दे केम टू अस कि भी ऑक्सीजन बैड ही नहीं सके उन्होंने हस्पताल जो फिर साढ़े को आए वी वेटिड फॉर ए वीक और इट्स ओनली आफ्टर वी सेंस दैट द हैल्थ केयर सिस्टम इज कोलैप्स दैट वी चिप्ड इन कि असी तो ये शामिल ही तो हुए जदों कि असी ये देखे कि किवें यह सारा सिस्टम जोड़ा है ये कोलैप्स होया और ये जो मेडिकल एक्सपर्ट्स ने उन्होंने बहुत गुस्सा जाहिर किया सरकार के इस बयान से गवर्नमेंट क्लेम ऑन ऑक्सीजन स्क्रैशटी डेथ्स इज अपॉलिंग सेज एक्सपर्ट्स और उदेच काफ़ी डिटेल दे जिमें पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट तो एपीडेमोलॉजिस्ट है चंद्रकांत लहरी है उन्हें कहा कि भी जी टेक्निकली कोई COVID-19 डेथ रिकॉर्ड नहीं हो सकती ड्यू टू लैक ऑफ ऑक्सीजन बट द एक्सपीरियंस ऑफ पेशेंट्स एट द फैक्ट दैट द अवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सीजन वुड हैव सेव्ड लाइव्स मेंट दैट सेंटर शुड हैव चोजन इट्स वर्ड्स विद केयर कि भी जे ऑक्सीजन होंगी तो किनिया जाना बच सकदियां सी और ये उन्होंने कहा कि भी इस सारी इस तरह मलिनी एसोला कन्वीनर है ऑल इंडिया ड्रग एक्शन नैटवर्क की शी डिस्क्राइब सेंटर्स पोजिशन एज एबसर्ड एंड रिफ्लैक्टिव ऑफ ए रिफ्यूजल टू एक्नोलेज द टोल ऑफ द सैकेंड वेव बिकॉज ऑफ कोलोसल फेलियर्स टू प्रिपेयर एंड रिस्पोंड उन्होंने कहा क्योंकि सरकार बिल्कुल फेल हुई है और उस तो मुकर रहे हैं ऑक्सीजन शॉर्टेज वॉज अनडिनाइएबली ए डायरेक्ट फैक्टर इन कॉजिंग न्यूमरस डेथ्स नॉट लिमिटेड टू हॉस्पिटल्स बट ईवन पेशेंट्स हू बिकेम स्टैंडर्ड इन होम्स एंड वर स्ट्रगलिंग टू गैट एडमिशन इन हॉस्पिटल्स उन्होंने कहा कि भाई घर च भी लोग मरे क्योंकि हस्पतालों च है ही नहीं सी ऑक्सीजन और लोग सारे जड़े ने इस हुण इस नूं कोई अदालत च लजाएगा अदालतां भी उन्हां दीआं ने असी हुण देख ही लिया पैगासस स्पाईवेयर इजरायल दा उस दे उत्ते असी गलबात भी करांगे कि किवें उसने सारयां नूं ही जड़ा वो बौने बना के रख दिता है क्योंकि सब कुछ हकूमत दे हथ च है और यही कारण है कि वो बड़े धड़ल्ले नाल उन्होंने सब कुछ कंट्रोल किया है तो धड़ल्ले नाल कह रहे हैं कि कोई मौत भारत दे विच ऑक्सीजन की कमी नाल नहीं हुई ये जड़ा लाई है झूठ है ये लाई ऑफ द सेंचुरी नहीं है ये लाई ऑफ द मिलेनियम भी नहीं है हज़ार साल का झूठ भी नहीं है मेरा ख्याल है भी ह्यूमन हिस्टरी का जे इस सब तो व्डा झूठ भी कह दिता जाए तो कोई अतकथरी नहीं जी डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया तुम अपने विचार सा दर्शकों साझे किए ने सो इत लेने ब्रेक ब्रेक तो पहले असं अपने दर्शकों के स्रोतियों को अपील की बेनती करती हूँ व्यूअर्स जिस तरह कि तुम जानते हो कि TV84 एक पंथक चैनल है TV84 की चढ़ती कला वो डोनेट करो डोनेट करने लिए वैबसाइट TV84.TV जाके पेपॉल की वरतों करके वन टाइम डोनेट कर सकते हो मंथली डोनेट भी कर सकते हो तुम TV84 के नाम से चैक बना के सू मेल भी कर सकते हो साढ़े इस पते पर 36-01-37 लॉन्ग आइलैंड सिटी न्यूयॉर्क 1110 US फिर तो सूँ फोन राय भी संपर्क कर सकते हो साढ़े फोन नंबर
619-1984 तो सानू ईमेल भी कर सकते info@tv4.tv ते असी तुहाडे तहे दिल तो शुक्रगुजार होवांगे। सो इत्थे लैणे आ ब्रेक, व्यूअर्स तो सानू इसे तरह बने रहना, मिलदे आ छोटे जे ब्रेक तो बाद।